ये किसान गलती से इतनी ज्यादा तीखी मिर्च खा लेता है कि आंखों की पुतलियां बाहर आ रही हैं और कानों से काला धुआं निकल रहा है। किसान जलन से बौखलाकर एक ड्रम से गलती से डीजल अपने शरीर और मुंह में डाल लेता है तो सिर से आग की ऊंची लपटें उठने लगती हैं। फिर उसका तोता फायर एक्सटिंग्विशर के साथ आता है और किसान के जलते बदल पर चलाकर आग बुझाने लगता है। किसान की आग बुझ जाती है, फिर भी वो रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।